हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अगेन आई टेक अप हिंदी यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है ध्रुवीन। आज की इस ब्रांड में बात करने वाले कि हाउ टू फिक्स इंस्टाग्राम स्टोरी नो साउंड प्रॉब्लम ऑन आईफोन एंड्रॉयड फ़ोन। रिसेंटली बहुत ही सारे इंस्टाग्राम यूजर्स ने रिपोर्ट किया है हमारे इंस्टाग्राम की स्टोरी के अंदर कोई भी रील्स को हम शेयर करते हैं तो यहाँ पे हमारे इंस्टाग्राम स्टोरी का नो साउंड इश्यू शो हो रहा है। क्या आपके साथ भी ये सेम प्रॉब्लम है? कैसे फिक्स करोगे? सबसे पहले तो आपने वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए। सॉल्यूशंस नंबर 1 की बात करें तो आपको लेटेस्ट वर्जन से इंस्टाग्राम एप्लीकेशंस अपडेट करना होगा। उसके लिए सबसे पहले आपको अपने आईफोन के अंदर ऐप स्टोर को ओपन करना है। ऐप स्टोर को ओपन करने के बाद सर्च बार के अंदर आपको सर्च करना होगा इंस्टाग्राम एप्लीकेशंस। इंस्टाग्राम के ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पे इंस्टाग्राम का लेटेस्ट वर्जन या तो कोई भी अपडेट मिल जाए तो अपडेट कर लीजिए और आपका ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। सॉल्यूशंस नंबर 2 अगेन मोस्ट इंपॉर्टेंट सॉल्यूशन है। उसमें आपको अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करना होगा। उसके लिए सबसे पहले इंस्टाग्राम ऐप को फाइंड आउट करके प्रेस एंड होल्ड करोगे तो आपको रिमूव ऐप या तो डिलीट ऐप का ऑप्शंस मिलता है। डिलीट करने के बाद फिर से आपको ऐप स्टोर को ओपन करना होगा। सर्च बार में आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम एप्लीकेशंस एंड अगेन री इंस्टॉल कर लेना होगा। ये दो सॉल्यूशन से इजीली आपके इंस्टाग्राम स्टोरी का नो साउंड प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। आई होप आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, इंस्टाग्राम को फॉलो कर देना ताकि ऐसी अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो लाता रहूँगा। थैंक यू सो मच, टेक केयर, बाय बाय।